ये देखिए, ये एक इंजन है। सोचिए ये इंजन किस चीज़ का होगा। लगाओ दिमाग लगाओ। देखिए ये इंजन है इसका, इस ट्रेन का इंजन है। यहाँ पर ट्रेन की वर्कशॉप है। ट्रेन का इंजन रिपेयर किया जाता है। ट्रेन यहीं से रिपेयर होके फिर आगे निकल जाती है। ये बाकी ट्रेनें लाइन में रही हैं। ये देखिए।